नमस्ते दोस्तों, आज हम अजंता का डिजिटल क्लॉक का रिव्यू करने वाले हैं, जो कि इसका मॉडल है अजंता डिजिटल क्लॉक OLC 302। तो इसके हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। ये हम अमेज़न से परचेज़ किए हुए हैं। ये लगभग 1080 रुपीज़ का पड़ा है। तो इस पे दिया हुआ है सिंस 1971। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। ये शायद कुछ उनका एडवर्टाइजमेंट दिया हुआ है। ये है इनका मॉडल नंबर और यूज़र मैनुअल। तो इसको बाजू में रखते हैं। तो अब निकल रहा है ये हमारा जो ओरिजिनल क्लॉक है। तो आप देख पा रहे हैं, ये है मॉडल। शायद आपको दिखाई दे रहा है, ये अजंता क्वार्ट्ज मॉडल इस पे लिखा हुआ है OLC 302। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये बाजू पे रखते हैं। ये बॉक्स कंटेंट ये भी हम बाजू पे रखते हैं और इसका पीछे से देखते हैं क्या है। तो इधर हमको दिया गया है एक पावर सप्लाई, यानी कि AAA का बैटरी दिया हुआ है। 2 बैटरी है इस पर। तो चलिए बस बैटरी को खोलते हैं। इस पर एक पन्नी दिया हुआ है, क्योंकि ये बैटरी जो पावर है इसका कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसको हम पहले सेटअप करते हैं। इसके बाद इसका पावर कॉर्ड दिया हुआ है। ये पावर कॉर्ड हम लेके इसको प्लग इन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये अभी आ गया है हम लोग का जो है ये घड़ी। तो इस पे अब प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, इस पे अब हम तो दोस्तों हम आज बताने वाले हैं इस घड़ी का डेट और टाइम कैसे सेट किया जाता है। तो इसके लिए वीडियो आगे देखते रहिए। हम बताने वाले हैं डेट और टाइम कैसे सेट किया जाता है। तो इसके लिए दोस्तों पीछे आपको देखना पड़ेगा, 4 ऑप्शन शो कर रहा है, आउट, सेट, अप और रीसेट। मेनली ये चारों स्विच दे के आपको डेट और टाइम सेट कराना पड़ेगा। तो फर्स्ट टाइम आपको रीसेट प्रेस करना पड़ेगा। ये मैंने प्रेस कर दिया है। इसके बाद आप स्क्रीन पे देखिए जो कैसा स्क्रीन आ रहा है ये। तो दोस्तों ये देखिए ऐसा स्क्रीन आ गया। इसमें कुछ भी ठीक नहीं है, डेट टाइम कुछ भी सही नहीं है। तो इसको हमको सेट करना पड़ेगा, डेट और टाइम आज का जो हम सेट करने वाले हैं अभी इसमें। तो ये देखते रहिए कैसे सेट किया जाता है। तो फर्स्ट टाइम दोस्तों आपको सेट बटन जो देख लीजिए, सेट और आप ये दोनों बटन का यूज ज़्यादा है। सेट को प्रेस कीजिए, उसके बाद अप करके टाइम अप और डाउन कर सकते हैं। मैं सेट प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए ब्लिंक कर रहा है। ब्लिंक कर रहे हैं मतलब ये आप सेट करने वाले हो। ये डेट पे ब्लिंक कर रहा है, तो मैंने डेट पे लेके आया है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसका वो डेट को सेट करने के लिए मैंने ये अप बटन प्रेस करूँगा। तो आज 26 अगस्त है, तो मैंने इसको 26 करना है। तो देख लीजिए दोस्तों 26 कर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आउट बटन है, इस पर आउट प्रेस कीजिए। आउट प्रेस करने के बाद फिर से आप सेट प्रेस कीजिए। तो सेट करने के लिए देखिए आप मंथ पे लाइए इसको, फिर से आप प्रेस करके आज मंथ जो है 8, तो उसको सेट कीजिए। फिर से आपको आउट प्रेस करना पड़ेगा। इसके बाद आप ईयर पे आइए, फिर से प्लस कीजिए, जो आपका बटन है कीजिए। तो इससे आप सेट करेंगे ईयर को। तो मैंने ये देखिए ईयर को सेट कर दिया। फिर से आप आउट करके फिर से सेट बटन क्लिक कीजिए। फिर से देखिए ये आवर पे आएगा, मतलब टाइम सेट करना है हमें। तो इसका टाइम हम अभी सेट कर रहे हैं। तो इस पर आप देखिए AM PM कुछ नहीं आ रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, आप प्रेस करते जाना है जब तक AM PM नहीं आ जाता है। तो आप प्रेस करते जाएं। तो अभी PM है तो मुझे PM चाहिए। ये देखिए प्रेस करते करते AM आ गया, PM भी आ जाएगा। तो प्रेस करते रहिए। देखिए दोस्तों ये PM आ गया। इसके बाद इसको आउट कीजिए, फिर से सेट पे क्लिक कीजिए। तो सेट पे क्लिक करके मिनट पे लाना है। तो मिनट अभी मैं मिनट पे लेके आया हूँ। तो अभी देखिए 36 हुआ है, मुझे 36 सेट करना है। तो मैं ये 36 सेट करूँगा। देखिए फिर मैं सेट पे ला रहा हूँ। प्रेस करते जाना है, 36 आ जाएगा। 36 फिर से सेकंड पे लाना है।
ठीक है दोस्तों, सेकंड सेट हो गया। अब देखिए आज मंडे है यानी कि सोमवार, PM दिखा रहा है, आज का टेम्परेचर शो कर रहा है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं जो अभी